बने मित्रों, नमस्कार। फिर हाजिर हुए कुछ ना कुछ बताने के लिए। बताएंगे, आएंगे तो बताएंगे। देखिए, एक खांसी जो है, कभी गर्मी में लगती है, कभी सर्दी में भी लगती है। खांसी दोनों मौसम में लगती है। अब तो गर्मी आने जा रही है, सर्दी का तो काम खत्म हो लिया है लगभग। अब तो गर्मी की शुरुआत हो चुकी है। गर्मी में अगर आपको खांसी लगती है तो सूखा आंवले का पाउडर और मुलहठी का पाउडर दोनों ले लीजिए, बराबर की मात्रा में लीजिए। खांसी कोई सी भी हो, ये समझ लीजिए कि ये एक ऐसी दवाई है, कितनी पुरानी खांसी हो, कैसी भी खांसी हो, पेट भी सही करेगा, खांसी को ठीक करेगा, गले को ठीक करेगा। और एक खूबी और है इसके अंदर, ये थायराइड को भी सही करता है। अगर किसी को थायराइड हो गया तो उसको भी कवर कर लेता है। इसके अंदर ये बड़ी खूबी है। तो आप दोनों को बारीक करके पाउडर बनाकर वही कांच के बर्तन में स्टोर करके रख लीजिए। गर्म पानी के साथ सुबह शाम दोनों समय एक एक चम्मच इनकी लगा लीजिए। अंकी से नहीं पी पा रहे हैं, थोड़ा पानी लीजिए, उसमें डालिए, उबाल के पी लीजिए चाय की तरह। दोनों तरीके से फायदा देगा और बहुत फायदा देगा। बहुत बीमारियों से निजात दिलाता है ये भी। और भी बहुत सारे बहुत हैं। एक एक दवाई कई कई बीमारियों को कवर करके चलती है। ये तो नहीं बता पाते हैं, उतना ही बताते जितने की आवश्यकता अनुसार है। जिस चीज के लिए बोला गया है उसको ही बता के चलते हैं। अब देखिए, एक चीज और बताते हैं, इसी इसी बीच में, इसी वीडियो में बताते हैं। अल्सर हो जाता है, पेट में छाले बन जाते हैं, हाथों में छाले बन जाते हैं। और जब छाले हो जाते हैं तो बड़े परेशान करते हैं। उसके लिए आपको क्या करें, ताजे आंवला लीजिए, ताजा ताजे आंवले का रस निकालिए। रस निकालने के बाद एक टाइम में 2 चम्मच ले लीजिए, 2 चम्मच रस और 2 चम्मच शहद, दोनों को मिलाइए। मिलाकर उसको जो है उसका सेवन कीजिए। 4 चम्मच हो जाएगा, 4 चम्मच खा लीजिए, एक टाइम की खुराक। इसे लेने के बाद कुछ समय कोशिश करें 1 घंटा ना लें, पर कम से कम आधा घंटा तो कुछ ना लें, कोई चीज ना खाएं और बस दवाई लेकर ऐसे ही आराम करें। थोड़ी बहुत चले बैठे काम करें, कुछ भी करें, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। पर कुछ खाना नहीं है, खाना पीना नहीं है। फिर देखिए आपके हाथों के छालों को इस तरीके से खत्म कर देता है अल्सर को, बिल्कुल पता भी नहीं लगेगा कब में चले गए। आप वास्तव में याद करेंगे कि हाँ, ये तो ऐसी दवाई बता दी कि हाथों की जख्म, हाथों के छाले सबको बिल्कुल साफ कर देगा। अगर हल्का है तो 2 चम्मच ले सकते हैं। वैसे इसकी डोज जो है वो दो दो चम्मच है, 2 चम्मच है, 2 चम्मच बस। चारों दोनों चीज को मिलाइए, 4 चम्मच हो गया, खा जाइए। और फिर देखिए, बस आप देखते रह जाएंगे आपके। हाँ, ये छोटी छोटी दवाइयां हैं, छोटी छोटी, बगैर किसी नुकसान की दवाइयां हैं, पैसों की दवाइयां हैं, रोड नहीं लगते हैं, एक आध 2-4 रुपए में ही आ जाता है। और आराम बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा। फिर मिलते हैं मित्रों, तब तक के लिए नमस्कार।